ये लिया है हमने बेस्ट क्वालिटी का सब पीसी नेटवर्क केबल लगा देते हैं। इसका एक डुप्लीकेट भी आता है मार्केट में, वो 50 से 60 रुपए का भी मिल जाता है, लेकिन ये कॉस्टली आता है थोड़ा। ये 150 रुपये तक मिलता है आफ्टर मार्केट। इसको पैक कर लेते हैं।